तराई नेपाल और उत्री बिहार में हो रही बारिश से बाढ़ का प्रकोप लगातार बढ़ता जा रहा है वैसे में नेपाल से साधे चार लाख क्यूसिक पानी छोड़े जाने के बाद हालाद और भी बत्तर हो गए है गंडक नदी का बढ़ता पानी अब लोगों पर कहर बनकर तूट रहा है कुछ दिनों पहले ही गोपाल गंज में सत्तर घाट पुल के कुछ दूर एक पुलिया की अप्रोच रोड तूट गई थी अभी वो सड़क बनी भी नहीं है कि गोपाल गंज से बेतिया जाने वाली सड़क पर बने महासेत्व से आगे एक अप्रोच रोड बह गई गोपाल गंज बेतिया महासेतु के पास बने माइनर ब्रेश की करीब 20 मीटर अपरोच सड़क पानी की तेजधार में बह गई है जिससे गोपाल गंज बेतिया सड़क पर परिचालन पूरी तरह से ठप हो गया है इतना ही नहीं महासेतु का मुख्य गाइड बांध भी पानी के दबाओ से तूड गया है जिससे राजवाही समेत आधा दर्जन गाओं जलमगन हो गये हैं गाइड बांध के तूटने से महासेतु पर भी अब खत्रा बढ़ गया है पुल निगम के उपमुख्य अभ्यंता और गोपाल गंच के जिला अधिकारी ने महासेतु उसकी अपरोच सड़क और गाइड बांध का निरिक्षण किया अधिकारीों ने अपरोच सड़क पर JCB से बचाओ कारे शुरू करवा दिया है जबकि गाइड बांध को बचाने के लिए पानी की धार कम होने का इंतिजार किया जा रहा है मुख्यमंत्री निटीश कुमार और ततकालीन उपमुख्यमंत्री तेजस्वी यादों ने इस पुल का उधगाटन 13 मार्च 2016 को किया था करीब 548 करोड रुपय की लागत से वशिष्ठा कंस्ट्रक्शन कम्पनी ने इस महासेतू और पुल की दोनों और 16 किलोमीटर का अप्रोच रोड बनाया था महासेतू के बनने से बेतिया और मोतिहारी की दूरी 85 किलोमीटर तक कम हो गई थी गुपाल गंज की तरफ लगभग पौने 3 किलोमीटर और बेतिया की तरफ 11 किलोमीटर लंबाई की यह अप्रोच रोड बनाई गई है बिहार राज पुलनिगम के अधिकारी ने बताया कि अप्रोच सड़क पर युद्धस्तर से काम किया जा रहा है उन्होंने माना कि माइनर ब्रीज के दोनों तरफ सड़क ध्वस्त होने से परिशानी होई है तो दोसरी तरफ पर इफेक्ट पड़ा अब इसको भी हम लोग दुरूस कर लिया है आप लोगों के आँख के सामने है ये अब फिर से इधर से हम लोगों के गाड़ी पास कर रही है दोसरे साइट को भी दो-तिन घंटे में हम लोग फिलप कर लें जिलादिकारी ने बताया कि कल ही यहां रिसाव शुरू हुआ था तब वो खुद यहां आये थे उसी समय से पुल निगम की टीम सड़क बचाने में लगी थी लेकिन अंदर से पानी का कटाव शुरू हो गया था अप्रोश चड़क पर काम चल रहा है जल्द ही यातायाद बहाल कर दिया जाएगा किसाव रहा है जाध यहां आएगाध रहा है जाध तक दो रहा है प्रणीत रहा है